हेलो दोस्तों, रेलवे द्वारा एक और बड़ी अप्रेंटिस भर्ती का विज्ञापन जारी किया गया है। तो शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे चैनल ITI क्लासेस पर नए व्यूअर हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल ITI क्लासेस को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और साथ में बेल आइकन भी दबा दें ताकि इसी तरह के नए वीडियोज़ और अपडेट आपको मिलते रहें। तो आइए शुरू करते हैं। जैसा कि आप सभी देख पा रहे हैं कि नॉर्थ ईस्टर्न रेलवे गोरखपुर द्वारा कुछ अप्रेंटिस के रिक्त पदों पर आवेदन मांगे गए हैं। यदि इसमें हम इम्पोर्टेंट डेट की बात करें तो आपके आवेदन जो ये हैं 26 नवंबर 2019 से चल रहे हैं और इसकी जो अंतिम तिथि दी गई है इसमें 25 दिसंबर 2019 है। आप शाम 5 बजे तक यहाँ आवेदन कर सकते हैं। इसके बाद एप्लीकेशन फ़ीस की अगर हम बात करें तो जनरल और OBC कैंडिडेट्स के लिए 100 रुपये है और SC ST और PH कैंडिडेट के लिए कोई आवेदन शुल्क नहीं है। इसके बाद एग्ज़ाम लोकेशन की अगर हम बात करें तो इसका जो एग्ज़ाम है वो यूपी के अलग अलग डिस्ट्रिक्ट में होगा। इसके बाद एज लिमिट जो इसमें आपको दी गई है वो 25 दिसंबर 2019 से मिनिमम 15 वर्ष होनी चाहिए और मैक्सिमम जो दी गई है इसमें 24 वर्ष दी गई है। इसके बाद एज रिलैक्सेशन जो इसमें दिया गया है SC और ST कैंडिडेट के लिए 5 वर्ष का है, OBC कैंडिडेट के लिए 3 वर्ष का है। कुल पदों की संख्या इसमें दी गई है 1104 पद। इसके बाद जैसा कि आप सभी देख पा रहे हैं ट्रेड और वर्कशॉप वाइज डिटेल, तो इसमें जो सबसे पहले दिया गया आपको मैकेनिकल वर्कशॉप गोरखपुर में 411 पद हैं। यदि इसमें ट्रेड वाइज अगर हम देखें तो फिटर के 140 पद हैं, वेल्डर के 62 पद हैं, इलेक्ट्रीशियन के 17 पद हैं, कारपेंटर के 89 पद हैं, पेंटर के 87 पद हैं और मशीनिस्ट के 16 पद हैं। इसी तरह अगर मैं बात करूं सिग्नल वर्कशॉप गोरखपुर कैंट की तो यहाँ पर आपको 63 पद दिखाए गए हैं और फिटर में जिसमें 31 पद हैं, मशीनिस्ट में 6 पद हैं, वेल्डर में 8 पद हैं, कारपेंटर में 3 पद हैं और टर्नर में 15 पद दिए गए हैं। इसके बाद ब्रिज वर्कशॉप गोरखपुर कैंट में 35 पद हैं जिसमें आपको फिटर के 21 पद दिए गए हैं, मशीनिस्ट के 3 पद हैं और वेल्डर के 11 पद हैं। इसी तरह आपको मैकेनिकल वर्कशॉप इज्जतनगर में 151 पद दिए गए हैं जिसमें फिटर के 39 पद हैं, वेल्डर के 30 पद हैं, कारपेंटर के 39 पद हैं, इलेक्ट्रीशियन के 32 पद हैं और पेंटर के 11 पद हैं। इसके बाद डीजल शेड इज्जतनगर में 60 पद दिए गए हैं, इलेक्ट्रीशियन के जिसमें 30 पद है और मैकेनिक डीजल के 30 पद। इसी तरह कैरेज एंड वैगन इज्जतनगर में 64 पद दिए गए हैं जिसमें फिटर के 64 पद हैं और बाकी ट्रेड का इसमें कोई भी पद नहीं है। इसके बाद यदि हम बात करें कैरेज एंड वैगन लखनऊ जंक्शन की तो यहाँ पर आपको 155 पद दिए गए हैं जिसमें फिटर के 120 पद हैं, वेल्डर के 6 पद हैं, कारपेंटर के 11 पद हैं, ट्रिमर के 6 पद हैं, मशीनिस्ट के भी 6 पद हैं और पेंटर के भी 6 पद हैं। इसी तरह डीजल शेड गोंडा की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर आपको 90 पद दिए गए हैं जिसमें वेल्डर के 2 पद हैं, इलेक्ट्रीशियन के 20 पद हैं, मैकेनिक डीजल के 55 पद हैं और फिटर के 13 पद हैं। इसके बाद कैरेज एंड वैगन वाराणसी की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ आपको कुल 75 पद दिए गए हैं जिसमें फिटर के 66 पद हैं, वेल्डर के 2 पद हैं, कारपेंटर के भी 3 पद हैं और ट्रिमर के 2, इसी तरह पेंटर में 2 पद दिए गए हैं। इसके बाद पे स्केल की अगर हम बात करें तो अप्रेंटिस एक्ट 1961 के तहत आपको जो भी निर्धारित है इसमें वो दिया जाएगा। ट्रेनिंग पीरियड जो होगा आपका 1 वर्ष का होगा। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की यदि मैं बात करूं तो यहाँ आप कैंडिडेट का 50% अंकों के साथ 10th पास होना अनिवार्य है और संबंधित ट्रेड में ITI सर्टिफिकेट भी होना चाहिए। इसके बाद आपको अप्लाई कैसे करना है, आप RRC NER की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर 25 दिसंबर 2019 से पहले आवेदन कर सकते हैं। इसमें आपको जो रिक्वायरमेंट होगी फॉर्म फिलअप करते समय वो फ़ोटोग्राफ, सिग्नेचर, 10th का आपके पास सर्टिफिकेट और मार्कशीट होनी चाहिए। इसी तरह ITI के मार्कशीट और सर्टिफिकेट होना चाहिए और कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए। आपको एक बात और बता दें, यदि आप इसमें आवेदन करना चाहते हैं तो एक बार इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन को ज़रूर पढ़ लें और इसके बाद आप अप्लाई करें। इसके बाद इसमें जो बताया गया सिलेक्शन प्रोसेस आपका वो मेरिट लिस्ट होगा और डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा।